So I recently purchased this pair of earrings from Jiva. पैकेज में आपको यूजुअली एक कूपन कार्ड मिलता है जो आप नेक्स्ट परचेज में यूज़ कर सकते हैं। क्लीनिंग क्लॉथ मिलता है, प्लेटिंग वारंटी कार्ड्स मिलते हैं, एक स्टिकर मिलता है और ये क्यूट रेड बॉक्स था जिसमें मेरे इयररिंग्स थे। इयररिंग्स बहुत प्यारे थे, काफ़ी ब्लिंगी एंड हूबहू जैसे मुझे चाहिए थे। So this is what you get in the package, and thank you for joining me in